हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। अगर आप अपने स्टाफ के लिए 2 बेडरूम का फ्लैट ढूंढ रहे हैं तो मेरे पास बजट फ्रेंडली 26,000 दिरहम में 2 बेडरूम का फ्लैट है, जिसमें बालकनी भी है, स्पेशियस सा है। 10 से 12 बंदे आप रख सकते हैं। अगर आप बैचलर भी हो तो कांटेक्ट करिए। इंडियन बैचलर्स के लिए मेरे पास 2 बेडरूम का फ्लैट अवेलेबल है, जो कि लोकेटेड है बुतीना शारजा में। अगर आप बुक करवाना चाह रहे हैं तो बस इसका स्क्रीनशॉट लेके मेरे व्हाट्सएप पे सेंड करिए। थैंक यू सो मच। तू शायर है, मैं तेरी शायर